कुछ गाड़ियां सड़क पर नहीं, सीने पर चलती हैं। महिंद्रा थार नाम नहीं, एक रवैया है। 4x4 का डीएनए, हाई ग्राउंड क्लियरेंस और वो स्टांस। जहां ये मुड़ती है वहां लोग रुक जाते हैं। नदियां हो या पहाड़, कीचड़ हो या रेगिस्तान, थार सवाल नहीं पूछती, बस रास्ता बनाती है। इसमें ना सिर्फ टॉर्क है, ना सिर्फ पावर, बल्कि वो भरोसा है जो ऑफ रोड को आदत बना दे। LED DRLs, टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट और सेफ्टी में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं। बाहर से रफ एंड टफ। आपके पास भी थार है? कमेंट में जरूर बताना।